शहर की प्रदुशन से दूर हम आपको ले जा रहे हैं गाउं की सच्छ वाताव रहे हैं सुर्य के पहली किरन के साथ पक्षियों का मदूर स्वा हमारे मन का मंत्र मुख्दि कर देता हैं और साथ ही गाउं के वातावरन को शुद्ध कर देता हैं भोर होते ही पशु रंभाने लगते हैं सुबर सुबर गाई बेलो की गल्पियां मन को लुबाती हैं हमारे देश में पेले दूप की नदिया बाहा करती थी आज धीरे धीरे पशु विलुप्त होते जा रहे हैं इसलिए आज इतना तो नहीं रहा परन्तु आज भी कई ग्रामी वासियों का रोजगार पशु भनकर की आश्री थे श्वेत कांती लागू होने के बाद पशु कालक के रोजगार बढ़ गए हैं इन लहलात खेतों से गाउं की शुभा और बे बढ़ जाती हैं जिसा कि हम सबी जानते हैं भारत एक क्रशी प्रदान देश ये ग्रामीन लोगों के अर्थवेवस्ता क्रशी पर निर्भर है देश के आर्थिक स्तिते सुधारने में गाउं को बहुत बड़ा योगदान रहा है और इसी कारणाज देश प्रगति कर रहा है स्तियां भी पुरुष्यों के साथ कंदे से कंदा मिलाकर क्रशी शेत्र में अपना योगदान दे रही है हर त्योहार में लोग साथ मिलकर खुशियां बाढ़ते हैं और साथ मिलकर नकाम करते हैं कंदा से महिया से बोलन दलाला राजा जो गोरी महिया किर सिलकाला अपन से कंदा मिलकर में बाढ़ते हैं हुआ हुआ है झाल झाल